हेलो दोस्तों। तो आप सभी का स्वागत है गुरुकुल एकेडमी बाय एएनए चैनल पे। तो हम लोग आज अपना जो पाइप एंड टंकी के चैप्टर की लास्ट वीडियो जो थी वो आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। पूरा पाइप एंड टंकी चैप्टर आपका पूरा आज कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, इसके बाद जहाँ तक है परसेंटेज या कुछ और चैप्टर शुरू करेंगे, लेकिन हम लोग ट्राई कर रहे हैं लाइव स्ट्रीम करने की। तो हो सकता है ये जो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये रिकॉर्डेड वीडियो होगी जो लाइव पे चलेगी, तो हो सकता है वो मैं करूं। ठीक है, तो चलो हम लोग अपने क्वेश्चन शुरू करते हैं। देखो उस दिन जो क्वेश्चन किए थे उसके बाद जो बचे हुए क्वेश्चन है उनको आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। उसमें टाइप 4 रह गया था। ठीक है, और एक टाइप और रह गया आपका, बस उसमें ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, हार्ड बिल्कुल इजी से क्वेश्चन है। तो देखो ये रहा क्वेश्चन नंबर 15। आप अगर इससे पहले आपने पुरानी वीडियो नहीं देखी तो उनको जरूर देख लें। ठीक है, तो ये बहुत इजी है। अगर आपने अभी तक टाइम एंड वर्क की वीडियो नहीं देखी है तो उनको भी देखें, क्योंकि ये जो टाइप मैं बता रहा हूँ ये सब मैं टाइम एंड वर्क में आपको कंप्लीट करा चुका हूँ। तो टाइम एंड वर्क की पूरी वो डली हुई है, तो उसमें आप देख लो। ठीक है, तो देखो पहले क्या कह रहा हूँ, ए जो है कितने में, 20 में। बी जो है कितने में, 30 घंटे में। एलसीएम 60, 20 × 30 = 60, 30 दूनी 60। मैं कह रहा हूँ बारी बारी से आप टाइम एंड वर्क की वीडियो देखिए, उसमें मैंने ये बहुत लेवल के क्वेश्चन करवाए हुए हैं। ठीक है, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन उसमें है। तो देखो मैं कह रहा हूँ पहले दिन ए आया और ए काम कितना कर गया, ए काम कितना कर गया, 3। अगले दिन कौन आएगा, बी। बी काम कितना कर गया, 2। तो एक बात बताओ, एक और एक, दो, 2 दिन में काम कितना होगा, 5। हमें काम करवाना कितना है, 60। तो हम यहाँ 12 का मल्टीप्लाई कर दें, यहाँ 12 का कर दें, तो 12 दूनी 24 और 12 पंचे 60। तो 24 दिन में कितना काम हो गया, 60 काम हो गया। 24 दिन में कितना काम हो गया, 60। इसका आंसर कितना आ गया, 24। इसका आंसर कितना आ गया, 24। बहुत ही ईजी है। टाइम एंड वर्क आपने अगर पढ़ा होगा तो इन क्वेश्चनों को आप खुद लगा सकते हो, लेकिन जब है तो मैं करवा दे रहा हूँ। ठीक है, तो इनको इसको करते हैं क्लीन। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 पे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर किस पे, 16 पे। तो क्वेश्चन नंबर 16 ये रहा। देखो मैं कह रहा हूँ ए को 12, बी 15 और सी 20 को। जरा मैं एल्सियम ले लूँ, क्या ले लूँ, एल्सियम ले लें इसका। तो एल्सियम कितना आएगा इसका, देखो 12 पंचे 60, 15 चौको 60, 20 तिया 60। मैं कह रहा हूँ पहले दिन आया ए और ए काम कितना कर गया, 5। अगले दिन आया बी। बी काम कितना कर गया, 4। अगले दिन आया सी। सी काम कितना कर गया, 3। तो 3 दिन में 5 4 9 3 12 काम होगा। हमें काम कितना करवाना है, 60। तो यहाँ 5 का मल्टीप्लाई, यहाँ 5 का मल्टीप्लाई, तो 5 तिया 15, 60। 15 दिन में काम कितना हो गया, 60। यही आंसर बन गया। 15 दिन में काम कितना हो गया, 60। यही आंसर हो गया। बहुत ईजी से क्वेश्चन है, इसको करते हैं हम लोग क्लीन। आते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे। ठीक, अब यहाँ देखना ये खाली करने वाले, ये आपके टाइम एंड वर्क में नहीं होंगे, इसको आप यहीं कंटिन्यू करेंगे। ठीक, तो ये देखो क्या कह रहा है, ए किसी को कितने में, 6 में। बी कितने में, 15 घंटे में खाली। तो ये माइनस डिनोट कर देते हैं खाली। एलसीएम में ले लूँ भाई 30, 6 पंचे 30, 15 दूनी 30। अब इसको लगाना देखो इम्पोर्टेंट है। मैं क्या कह रहा हूँ, पहले दिन कौन आया, ए, और ए कितना भर गया, 5। अगले दिन आया बी, यानी अगले घंटे कौन, बी, और बी खाली कितना कर रहा है, 2। तो एक बात बताओ, 2 घंटे में टंकी भरेगी कितनी, आप कहोगे 3। 2 घंटे में टंकी भरेगी कितनी, आप कहोगे 3। फिर आप ये सोचोगे कि यहाँ 30 काम करवाना है, यहाँ 3 हो गया, हम यहाँ 10 का मल्टीप्लाई कर दें, यहाँ 10 का मल्टीप्लाई कर दें, तो 3 दूनी 6, आंसर आ जाता 30। लेकिन ये आंसर है ही नहीं। ऑप्शन में क्या है, ये ऑप्शन में है ही नहीं। और आई थिंक इसके ऑप्शन भी, आई थिंक मेरे को लग रहा है कि कुछ गलत हो सकते हैं। खैर देखते हैं उसको। ठीक, ए किसी टंकी को 6 घंटे में भरता है, बी उसे 15 घंटे में खाली करता है। पहले घंटे ए, दूसरे घंटे बी बारी बारी से खोल लिया जाता है। टंकी कितने समय में भर जाएगी। ऑप्शन इसके कुछ मिसप्रिंट है, तो सॉरी फॉर दैट। पर हम लोग इस क्वेश्चन को देखो कंटिन्यू करते हैं। 2 घंटे में टंकी भर कितनी रही है, सिर्फ और सिर्फ 3। 2 घंटे में टंकी भर कितनी रही है, सिर्फ और सिर्फ 3। ऑप्शन आई नहीं, गलत नहीं है, सही है, सॉरी। अब मैं कह रहा हूँ कि यहाँ 27 काम करवाना था। कितना काम करवाना था, 27। तो आप एक ऐसा पहाड़ा पढ़ोगे, जब देखो खाली करने वाला है, ध्यान रखना खाली करने वाला, तो आपको एक ऐसा पहाड़ा पढ़ना है जो लगभग इस 30 से, ये 5 इससे थोड़ा पीछे ही रहे, इससे क्या रहे, पीछे रहे। तो हम पढ़ेंगे कितना, 9, 9, 9। तो 9 दूनी 18, 18 घंटे में टंकी भर कितनी जाएगी, 27।
अब समझना, ये रही टंकी 27 भर गई, 27 भर चुकी है, ठीक है, 27 क्या हुई, भर चुकी है। अब बच्ची कितनी है, 3। अब बच्ची कितनी है, 3। अब समझना है, अब बच्ची कितनी है, 3। तो इसी 3 को भरने के लिए, इसी 3 को भरने के लिए कौन आएंगे, ए आएगा। ए भर कितनी रहा है, 5। ए भर कितनी रहा है, 5। लेकिन जब टंकी पूरी भर जाएगी, जब टंकी क्या होगी, पूरी भर जाएगी, तो फिर बी तो उसे खाली करने नहीं आएगा ना, क्योंकि टंकी, वो आपने एक खंबे वाले क्वेश्चन पढ़े होंगे, उसी से रिलेटेड है। अगर एक बंदर खंबे के ऊपर चढ़ ही गया तो फिर वो नीचे आने का सवाल ही नहीं। तो यहाँ भी अगर 3 टंकी बची, अगर ये भर ही गई, तो फिर बी का कोई काम नहीं, क्योंकि वो खाली करेगा ही नहीं आके। तो इसलिए इसे हम प्रॉपर नहीं रखते हैं। तो यहाँ कितने हो गए, 18। बची कितनी है, 3। और बारी किनकी आएगी, ए की, और ये भरेगा कितनी, 5। समझने की कोशिश करना, वहां जितने भी क्वेश्चन थे वहां सब कार्य कर रहे थे, यहाँ ये कि खाली कर रहा है। कार्य क्या कर रहा है, खाली है। टंकी आप बोलो क्या, खाली कर रहा है। तो उसको आप समझना पड़ेगा आपको कि भाई जब टंकी 3 बची है और 3 जब भरी जाएगी, तो बी का कोई काम ही नहीं होगा जो उसको खाली करने के लिए आए। ठीक, तो इसको करते हैं हम रब। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर लगाते हैं हम लोग 18। क्वेश्चन नंबर कौन सा, 18। क्वेश्चन नंबर 18 ये रहा, अरे ठीक है, देखो ये रहा क्वेश्चन नंबर 18। अब यहाँ क्या कह रहा है, ए कितने में, 6 घंटे में। ए कितने में, 6 घंटे में। बी कितने में, 30 घंटे में। बी कितने में, 30 घंटे में खाली करता है। पहले घंटे भाई ए, दूसरे घंटे बी, मैंने ले लिया एलसीएम 30, 6 पंचे 30, 30 एकन 30। पहले घंटे ए आया, ए कितनी कर गया, 5 भर गया। अगले घंटे बी आया और बी खाली कितनी कर गया, 1 कर गया। बी खाली कितनी कर गया, 1। तो अब बताओ 2 घंटे में भरी कितनी, 4। 2 घंटे में भरी कितनी, 4। तो हम 4 का पहाड़ा पढ़ते हैं लगभग 30 के पास। तो आप कहोगे 4 सत्ते, तो 7 दूनी 14, 14 में कितनी भर गई, 28। बनने कितनी थी, 30। बची कितनी, 2। तो मैं सीधा कहूंगा 14 सही 2 बट्टे कितना, 14 सही 2 बट्टे 5 आंसर। जब खाली करने वाला आए तो कभी आप प्रॉपर टाइम नहीं लेंगे, ये ध्यान रखना है आपको। ठीक, इसको करते हैं हम लोग रब। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अगले टाइप पे, किस पे, नेक्स्ट टाइप पे। और क्वेश्चन नंबर 7 जो टाइप आपका है, ये लास्ट टाइप है। ठीक है, और ये क्वेश्चन देखो कठिन नहीं है, इजी क्वेश्चन है, बस थोड़ा आप ध्यान रखना है। इनको आपने कभी लगाए नहीं होंगे वो बात अलग है, लेकिन क्वेश्चन बहुत सरल है। मैं कह रहा हूँ एक नल है जिनकी त्रिज्या 2, 3 और 3/2। मैंने 3 पाइप बना दिए हैं। ये 2 का है, ये 3 का है, और ये 3/2 सेंटीमीटर का है। ठीक, ये पाइप थे, इनसे पानी निकल रहा है। इनसे क्या हो रहा है, पानी हो रहा है। इनसे जो पानी निकल रहा है, अब समझना, पानी की मात्रा उनकी त्रिज्या के वर्ग के समानुपाती। ये क्या दी थी, इनकी त्रिज्या दी थी। ये क्या दी थी, इनकी त्रिज्या। तो इनका जो स्क्वायर होगा वो इसकी क्या हो जाएगी, क्षमता। तो 2 की क्षमता 4, 3 की क्षमता 9, और इसकी 3 त्रिका 9/4। क्या हुआ, 9/4। ये होगी इनकी क्षमता। ये क्या होगी, इनकी क्षमता। वैसे मेरे हिसाब से 3/2 को अगर 1.5 लिख लेते तो ज्यादा बेटर रहता। ठीक है, तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, 3/2 को 1.5 लिख देते हैं, तो थोड़ा फ्रैक्शन से बच जाएंगे हम। 3/2 का मतलब 1.5, और 1.5 का स्क्वायर यानी 2.25। 2 कितना हो गया, 25। अब मैं क्या कह रहा हूँ, यदि तीनों नलों को एक साथ, तो इसकी क्षमता 4 आ गई, इसकी 9 आ गई, इसकी 2.5 आ गई। अगर हम इन सबको जोड़े तो 9, 4, 13 और 2, 15। 15.25। 9, 4, 13 और 2, 15, 15.25। ये टोटल क्षमता हो गई। अब ये पूरी टंकी अगर खोली जाए कितने मिनट में भरती है, 18। तो ये इनका क्या होगा, टोटल वर्क। ये क्या निकल आएगा भाई, टोटल वर्क। अगर कैपेसिटी में मैं टाइम का मल्टीप्लाई कर दूं तो वो क्या निकल आता है, टोटल वर्क। मैं कह रहा हूँ सबसे पतला पाइप, तो सबसे पतला पाइप कौन सा था, ये वाला था। सबसे पतला पाइप कौन सा था, ये वाला था। तो इसका जब मैं करूंगा तो 2.25, 2.25 इसी से तो निकालना है। 2.25 ये खत्म, 25 निम्मा 225, 25 छिक्के 150 और 25 एकन 25, 9 एकन 9, 9 दूनी 18, 2 एकन 2 और 6 दूनी
यानी ये जो है सबसे पतला पाइप पूरी टंकी को भरने में, या पूरी उस जो भी तीनों नल चल रहे हैं उसको भरने में कितने मिनट लेंगे? 122 मिनट। कितने मिनट? 122 मिनट। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक, इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। तो इसको करते हैं हम लोग रब। आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर किस पे? 30 पे। तो आई होप आप इसको लगा सकते हो। तो ये क्वेश्चन में आपको ऑप्शन पे बताना, 30 क्वेश्चन का ऑप्शन आप लोग मुझे बताओगे कि इसका क्या करना है। ठीक है, 30 क्वेश्चन का ऑप्शन आप लोग हमें बताओगे कि इसके आंसर क्या होगा। ठीक, इसका आंसर क्या होगा? तो देखो, मैं थोड़ा लाइव कि मैं थोड़ा सीख रहा हूँ, क्योंकि इतना अभी आता नहीं है, लेकिन जितना आता है उससे आप पढ़ा भी रहे हो। और लाइव क्लास आपकी हो सकता है जल्दी शुरू कर दें। दिन में मैं टाइम निकाल लूंगा, उतने टाइम पे आपकी लाइव क्लास चलेगी, तो मैं भी इंक्लूड रहूंगा आपको। ठीक, भले भी ये प्रीवियस रिकॉर्डेड वीडियो होंगी, लेकिन मैं आपको इसी तरीके से जैसे मैं भी बोल रहा हूँ उस तरीके से भी इंक्लूड रहूंगा। और आपके कमेंट जो आप शो करोगे उसको भी मैं थोड़ा आराम से आपको बताते हुए कर सकता हूँ उस चीज़ को। ठीक, तो आज की क्लास हम लोग इतनी रहने देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, जब जल्दी आपको कुछ नया चैप्टर शुरू करूंगा मैं। ठीक, तो उस वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।